आखिर कौन सा देश का ट्रेन इस कार को बिना टक्कर मारे जा पाएगा? सबसे पहले आता है नेपाल का ट्रेन। अरे दोस्तों, ये ट्रेन तो कार को चूरमा बनाकर चला गया। फिर आता है जापान का सुपरफास्ट एक्सप्रेस। अरे दोस्तों, ये ट्रेन भी कार को कचूम्बर बनाकर चला गया। फिर आता है पाकिस्तान का ट्रेन। दोस्तों, ये ट्रेन तो कार की तोड़फोड़ करके चला गया। अब आता है हमारा प्यारा इंडिया का ट्रेन। क्या यह ट्रेन इस कार को बिना तोड़े कार के अंदर से आसानी से जा पाएगा? ये देखने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो, और अगर किसी और कंट्री से हो तो अपनी कंट्री का नाम लिखकर कमेंट कर दो। अरे दोस्तों, हमारे इंडिया का ट्रेन तो आसानी से पार कर गया।